मैं डॉक्टर विजय सिन्हा यूट्यूब चैनल पर आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत है। अभी के मौसम में अक्सर लोगों को सर्दी, खांसी, बुखार एवं श्वास कष्ट यानी कि सांस लेने की तकलीफ जैसे लक्षण अधिकतर होते रहते हैं। तो आइए आज हम इन्हीं सर्दी, खांसी, ज्वर और श्वास कष्ट को दूर करने के लिए कुछ मुख्य होम्योपैथिक दवाओं से आपका परिचय लक्षणों के साथ कराऊंगा। तो सर्वप्रथम हम सर्दी की बात करते हैं। यदि किसी व्यक्ति को सर्दी लगकर जुकाम के साथ बुखार, ठंड लगना, शरीर में दर्द, प्यास नहीं होना, सुस्ती और ठंड के से शरीर कांप रहा हो, नाक से गर्म पानी बहता हो, तो ऐसे लक्षण वाले रोगी को जलसेमियम 30 की 2-2 बूंदें प्रत्येक 4-4 घंटे पर लेने की सलाह तब तक देनी चाहिए जब तक कि रोगी स्वस्थ न हो जाए। यदि किसी रोगी को आंख और नाक दोनों से पानी जैसा श्लेष्मा बहता हो, रोगी को बार बार छींक आती हो और छींकें बहुत आती हो, तो ऐसे रोगी को एलियम सिप्पा 30 की 2-2 बूंदें प्रत्येक 4-4 घंटे पर प्रतिदिन रोग से मुक्ति तक लेने की सलाह देनी चाहिए। यदि किसी व्यक्ति को नाक से पतला पानी जैसा स्राव निकलता हो, नाक अधिकतर बंद हो जाते हों, छींकें भी आती हों, नाक में सुरसुराहट और खुजली जैसी होती हो, मौसम के बदलते ही जुकाम और छींकें शुरू हो जाती हों, रोगी को ठंड लगती है, नाक में जलन होती है, लेकिन फिर भी सेकने पर उसको आराम महसूस होता हो, यदि सर्दी जुकाम के कारण काफी बेचैनी, कमजोरी, घबराहट हो, प्यास लगती हो लेकिन पानी बार बार पीता हो लेकिन बहुत थोड़ा सा पीता हो, तो ऐसे रोगी को आर्सेनिक एल्बम 30 की 2-2 बूंदें प्रत्येक 2-2 घंटे पर लेने की सलाह देनी चाहिए तथा रोग आराम हो जाने पर दवा सेवन की अवधि बढ़ा देनी चाहिए, यानी कि 4-4 घंटे, पहले 3 घंटे पर, फिर बाद में 4 घंटे पर कर देनी चाहिए, 4 घंटे पर 2 बूंद। तो इस तरह से रोगी रोग से मुक्त हो सकता है। यह तब आर्सेनिक एल्बम का सेवन खांसी में भी होता है। खांसी में यदि किसी व्यक्ति को मध्यरात्रि में खांसी बढ़ जाए, हृदय गति तेज हो जाए और जिसके कारण वह हांफने लगता है, तो ऐसी अवस्था में ऐसे रोगी को आर्सेनिक एल्बम 30 की प्रत्येक आधे घंटे पर सेवन करने की सलाह देनी चाहिए। लक्षण में कमी आने पर दवा सेवन की अवधि बढ़ा देनी चाहिए, प्रत्येक 2-2 घंटे पर सेवन करनी चाहिए। उसके बाद प्रत्येक 4-4 घंटे पर आर्सेनिक एल्बम 30 की सेवन कुछ दिनों तक करने से रोगी इस तरह के खांसी से निजात पा लेता है। यदि किसी व्यक्ति को नाक से गाढ़ा पतला मिला हुआ स्राव निकलता हो और वह स्राव लगातार, वह पानी जैसा स्राव लगातार बहता रहता हो, फिर
थोड़ी देर के लिए रुक जाता हो, फिर बहने लगता हो, इस तरह से चलता रहता है। और नाक से इतना पानी बहता है कि रोगी का रुमाल नाक के पानी से भीग जाता है और वह पानी नाक या होठ में जहां भी लगता है छिलने जैसा हो जाता है। तो और उस रोगी को नमक खाना अधिक पसंद होता है, तो ऐसे रोगी को नेट्रम म्यूर 30 की 2-2 बूंदें प्रत्येक 2-2 घंटे पर लेने की सलाह देनी चाहिए और लक्षण में कमी आने पर दवा का सेवन प्रत्येक 4 घंटे पर कर देनी चाहिए। और यह सेवन तब तक करनी चाहिए जब तक कि वह इस जुकाम से मुक्त न हो जाए। यदि किसी जुकाम के साथ किसी व्यक्ति को बार बार छींके भी आती हो और जुकाम पानी जैसा पतला निकलता हो, फिर उसके बाद पतला जुकाम निकलने के बाद उसका जुकाम गाढ़ा हो जाता है और जुकाम अधिक देर तक बनी रहे, आंखों में जलन हो, सिर दर्द हो और ज्वर हो, सिर दर्द और ज्वर दोनों एक ठीक निश्चित समय पर आता है और जब इसके लक्षणों में शीत बुखार और पसीना हो, तो ऐसे लक्षण वाले रोगी को सेवाडीला 30 की 2-2 बूंदें प्रत्येक 4-4 घंटे पर लेने की सलाह देनी चाहिए। अब हम खांसी की बात करते हैं। आजकल सूखी खांसी देखने को बहुत मिलता है। तो यदि सूखी खांसी की बात की जाए कि यदि किसी रोगी को गले में श्लेष्मा चिपक जाता है, बार बार खांसने पर भी वह श्लेष्मा नहीं निकलता है, वह कफ नहीं निकलता है, छाती में कफ जमा रहता है, छाती पर बोझ जैसा लगता है, छाती में जो कफ जमा रहता है वह आसानी से नहीं निकल पाता है, छाती कफ से भरा रहता है, छाती में साए और कफ की घड़घड़ाहट की आवाज हो, सांस लेने में कष्ट होता हो, तो ऐसे लक्षण वाले रोगी को सेनेगा क्यू की 10-10 बूंदें प्रत्येक 4-4 घंटे पर, प्रत्येक 6-6 घंटे पर लेने की सलाह देनी चाहिए। सेनेगा क्यू की 10-10 बूंदें आधे कप पानी के साथ प्रत्येक 6-6 घंटे पर लेने की सलाह देनी चाहिए। इसके सेवन करने से रोगी के छाती में जो कफ जमा रहता है वह कफ निकलकर बाहर आ जाता है और रोगी चैन की सांस लेने लगता है। यदि किसी रोगी को खांसी या कफ दाएं तरफ के फेफड़े के नीचे हो और वह दाएं तरफ से ही लेटना पसंद करता हो, तो ऐसे रोगी को फास्फोरस 30 की 2-2 बूंदें प्रत्येक 4 घंटे पर देने की सलाह देनी चाहिए। फास्फोरस निमोनिया के दूसरे स्टेज में दिया जाता है, जबकि कफ नहीं निकलता है, रोगी खांसते खांसते बेचैन हो जाता है, शरीर से वह लंबा दुबला पतला रहता है, अकेले रहना पसंद नहीं करता है, अकेले में डर लगता है और सोने पर आराम महसूस करता है। तो ऐसे रोगी को फास्फोरस 30 की 2-2 बूंदें प्रत्येक 4-4 घंटे पर तब तक लेने की सलाह देनी चाहिए जब तक कि रोगी इस खांसी से मुक्त न हो जाए। यदि किसी रोगी को श्वास लेने में तकलीफ
होने लगती है, सांस लेना उसको मुश्किल हो जाता है, जिससे रोगी हाँफने लगता है। तो ऐसे रोगी को एस्पिडोस्पर्मा क्यू की 20-20 बूंदें प्रतिदिन सुबह, दोपहर और रात में तब तक सेवन आधे कप पानी के साथ मिलाकर तब तक सेवन करनी चाहिए जब तक रोगी रोग से या श्वास कष्ट से मुक्त न हो जाए। एस्पिडोस्पर्मा फेफड़े पर इसका बहुत ही अच्छा प्रभाव पड़ता है। एस्पिडोस्पर्मा क्यू श्वास केंद्रों को उत्तेजित करके खून में ऑक्सीजन की मात्रा को बढ़ा देता है और कार्बोनिक एसिड को बाहर निकाल देता है, जिससे रोगी का हाँफना बंद हो जाता है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कैटर, खांसी, बुखार और निमोनिया वाले हमारे वीडियो का लिंक दे दिया गया है। उसे देखने से अब आपको अवश्य लाभ मिलेगा। इस तरह से लक्षणों के अनुसार होम्योपैथिक दवा का चुनाव कर सेवन करने से सर्दी, खांसी, बुखार और श्वास कष्ट से मुक्ति मिल सकती है, परंतु किसी भी दवा का सेवन बिना किसी होम्योपैथिक चिकित्सक के सलाह के कदापि न करें। प्रतिदिन उबाले हुए पानी का अधिक से अधिक सेवन करें। सुबह और रात में गर्म पानी में नमक डालकर, गुनगुने पानी में नमक डालकर मुंह में कुल्ला रख के गरारा करें, जिससे गला आपका साफ रहेगा। प्रतिदिन सुबह खाली पेट में प्राणायाम जैसे भस्त्रिका 5 मिनट, अनुलोम विलोम 10 से 15 मिनट, कपालभाति 10 मिनट और उज्जैनी प्राणायाम अवश्य करनी चाहिए। ऐसे महामारी के समय में ज़्यादा से ज़्यादा समय घर पर रहें। जरूरत पड़ने पर जब बाहर जाएं तो नाक और मुंह को मास्क से ढककर ही बाहर निकलें। सोशल डिस्टेंसिंग का सदैव ख्याल रखें। बार बार हाथ को साबुन से धोएं। इस तरह से हम इस महामारी से भी हम बच सकते हैं। यदि यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो नीचे दिए गए लाइक बटन को दबा देंगे। जनहित में इसे अपने दोस्तों में अधिक से अधिक शेयर करेंगे। यदि अभी तक आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को दबा देंगे और बेल बटन दबाना नहीं भूलेंगे, ताकि मेरे आने वाले सारे वीडियो आप तक पहुंच सके। अब हम आपसे अगले वीडियो में मिलते हैं। तब तक के लिए हमें आज्ञा दीजिए। धन्यवाद। जय भारत।